पहले तो आज भैया का जन्मदिन है तो 2 पंक्तियाँ उस पर। कब फूलों ने बोला खुशबू से, खुशबू ने बोला भंवरों से, भंवरों ने बोला तितली से, तितली ने बोला वर्षा से, वर्षा ने बोला बादलों से, बादलों ने बोला मेघों से, मेघों ने बोला लहरों से, लहरों ने बोला रामविलास से। वही हम कहते हैं आपसे जन्मदिन मुबारक हो दिल से। सभी मेरे को कहते रहते कि तू इतना क्यों बोलता है, तो आज मेरी कविता का शीर्षक ये है कि मैं क्यों बोलता हूँ। मैं क्यों बोलता हूँ मुझे भी पता नहीं है, हंसने या हंसाने के लिए या फिर गमों को भुलाने के लिए। मैं क्यों बोलता हूँ अपने आप को जानने के लिए या फिर बेहतर ज़िंदगी के लिए। मैं क्यों बोलता हूँ जब भी ख्याल आया है जहन में, जवाब मिला एक ही मुझे, हंसी संतुष्टि गम और उदासी को मिलाने के लिए। बोलता हूँ मैं सबको पहचानने के लिए। मैं क्यों बोलता हूँ यह शायद ज़रूरी नहीं, जब देखता हूँ अपने आप को तो पाता हूँ उलझाने वाले जवाबों में। फिर भी कुछ समझने से पहले, कुछ बताने से पहले बस यही सब सोचता हूँ कि मैं क्यों बोलता हूँ और किस लिए बोलता हूँ। अब एक शायरी। मेरी कलम में है लहू कुछ काश लिख कर जाऊँगा, मैं ही समुद्र के लबों पर प्यास लिख कर जाऊँगा। पानी पिलाने धूप को आया हूँ लेकर तेज ये, इतिहास लिखने आया हूँ इतिहास लिख कर जाऊँगा। हृदय को छू जाने वाली कविता हो तुम, बिना कुछ कहे सब कुछ कहने वाले सी जलधारा हो तुम। जब भी याद आती हो तो सोचता हूँ दूर होते हुए भी दिल के पास हो तुम। चांदनी भी शर्मा जाए ऐसी सूरज की लालिमा हो तुम। संसार की सभी बाधाओं में हाथ थामे हुए हम सफ़र से लगती हो तुम। अब एक पोएम प्यार पर। जो अतुलनीय हो व्रज भानुजा की तरह, जो अद्वितीय हो ज्योत्सना की तरह, लोम हर्षक हो तुम मेरे हृदय के लिए। मुक्त कंठ हो गया हूँ मैं किसी कवि की तरह, मेरे हृदय पर अधिकार कर लिया हो जिसने, तुम वह अनुपम हो अनबिक की तरह। जीवन पर्यंत जिस हृदय को कोई विजित न कर सका, पल भर में जीत लिया प्रिया की तरह। निरस्ता थी मेरे जीवन में पहले कितना, विगत हो गई वो सब बातें अब ये के समान जीवन में पहले कितना अब ये के समान जीवन हो गया है मेरा। ना वाकिफ था मैं स्वयं से जितना, अकस्मात वाकिफ हो गया मैं उतना। अडंगना समाप्त कर दी तुमने मेरे हृदय की, अभ्यागत हो गए तुम विचित्र भविष्य की तरह। अनुभूत कर लिया है अब मैंने तुम्हारे हृदय को, जो है किसी अकथनीय कविता की तरह। जो इसकी ध्वनि सुनने को प्रतिज्ञा में रहता हूँ, वो मृदुवासी हो तुम विचित्र लोचना की तरह, मेरी रूह हो तुम स्वयं की तरह। अब जिंदगी पे कुछ है। जिंदगी के हर मोड़ पर दुख से मुलाकात होती है, आंसू बहाकर अपने हिम्मत को चूर कर जाती है। जब सब कुछ भूलकर मुस्कुराते हुए चलना सीखो, नहीं तो ज़िंदगी हमें हारना सिखा देती है। अपने दुख को बयां करने से सब जाहिर नहीं होता, कोशिशें तो जारी रहती है पर दुख के बादल कभी साफ नहीं होते। कुछ सोच विचार कर हंसने से सब कुछ बदल जाते हैं, उदासी के साए को पकड़ कर रखने से सब कुछ स्थिर ही रह जाते हैं। उस स्थिरता को बनाए रखकर उसे अपनाना नहीं होता, क्योंकि ज़िंदगी कभी रोना तो कभी रोकर हंसना सिखा जाती है।